गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। एंड मुझे सौरभ सर से यही क्वेश्चन है कि आपकी फैमिली आपका सपोर्ट करती है पूरा, बट इंडियन फैमिलीज ऐसी नहीं होती, कुछ कंजर्वेटिव टाइप होती है जो ऐसा हमें नहीं करने देती, गर्ल्स को स्पेशली नहीं करने देती, तो हम इसमें क्या करें? फैमिली ही सपोर्ट करती है मेरे ख्याल से, तो और तो कोई सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि फैमिली ही है जो हमारी एक्चुअल में केयर करती है, क्योंकि वो आपके बारे में सोचते हैं, बस आपको समझना है उनको। लाइक मैं एग्जांपल दूं, यहाँ आने से पहले मम्मी ने मुझसे 3-4 बार पूछा है वहाँ को तेरे को कोई दिक्कत तो नहीं है ना, वहाँ इतनी ऑडियंस बैठी होगी तेरे ऊपर आ जाए। मम्मी सीरियसली मम्मी ने मुझसे पूछा है। आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, अगर इनके ऊपर कोई आए तो मैं आगे खड़ा हो जाऊंगा, किसी को नहीं आने दूंगा। तो फैमिली तो प्रोटेक्ट करती है, फैमिली केयर करती है एक्चुअल में, इसीलिए फैमिली बोलती है, लेकिन अगर आप समझाओगे तो वो डेफिनेटली समझेंगे।